की बहुत बड़ी यूट्यूबर को काटता है जिसका नाम है पागल जोन। और ये जो पागल जोन है, कभी इसकी नाक टूटती है अगले वीडियो में आ जाती है, कभी उसकी आँख फूटती है अगले वीडियो में आ जाती है, कभी मुंह पे एसिड डलता है उसके अगले दिन ही एसिड भाग जाता है। तो ऐसी क्या चीज है जिससे उसके दांत टूटते हैं? और 5 रुपए की एल्यूमिनियम फूल लगा के कहती है कि बहुत मोटा खर्चा आया है। ये तलाश सौरभ जोशी एंड पायल जोन न्यू सॉन्ग। सौरभ जोशी ने मेरे साथ छेड़छाड़ की। सौरभ जोशी गिफ्ट में iPhone 14 Pro Max। पायल इज मिसिंग, ऑल यूट्यूबर प्लीज हेल्प। ऐसे न जाने कितनी वीडियोस बनाते। माइनूस इसकी नाक टूट गई अगले वीडियो में आ गई, और उसके बाद आई एम क्विटिंग YouTube बिकॉज ऑफ क्रेजी एक्सपेंसिव। और उसके साथ है सौरभ जोशी इसमें एक्स आज पायल। उसके बाद अच्छी गोल ये टकली हो गई। सोचो, इसका भाई, इसका नकली भाई और इसका सौरभ जोशी के साथ नकली मीट। ऐसे न जाने कौन कौन से फालतू वीडियो है। कौन कौन सी वीडियो डालती है जिससे वह किसी को मौत कर देती है, किसी का कुछ और कर देती है, किसी के मुंह पे ऐसे डाल देती है, ये कर देती है, वो कर देती है। उसे पता नहीं क्या यार, क्रेमेटोनियन पे फेंक देना चाहिए उस पागल जोन को। लिखा है कि पागल जोन दीदी अब टूट तो गई। देख सकते हो गाइस, ये उल्टे अक्षर दिख रहे होंगे लेकिन ये कैमरा क्वालिटी बेकार है। सिंग माय फ्रेंड, दिस इज राजवीर रघुवंशी। राजवीर रघुवंशी 419 को सब्सक्राइब कर लें कृपया करके। माय न्यू कैक्टस इसके घर से आ देना चाहिए। जोन तुम पागल हो। तो इस चैनल को लाइक कर देना। एंड सब्सक्राइब और फॉलो शेयर करना। तब तक के लिए बाय।